देखते हैं मेरे नौजवान साथियों, आज एक वीर की गाथा लेकर के हम चल रहे हैं जो अमर शहीद राजेश यादव जी ग्राम रेजुआ के हैं। वो दुनिया से चले गए, सभी को छोड़ करके। ये विरह की लीला आप लोगों तक मैं पहुंचा रहा हूं। कहां तक उपमा करूं राजेश यादव जी की, वो ध्यान करें। ये कृष्णा स्टूडियो के माध्यम से मैं केसी शास्त्री ग्राम चंद्रभान से देखते हैं। ने मसींग खेला लखो प्यारा भारत देश, यूपी एठारे जुगा में जन्म ही राजे। क्या करें, ऐसा वीर पैदा हुआ हमारी मातृभूमि पर जो संसार से विदा हो गया। हे पृथ्वी मां, तुमने अपनी गोदी में इस वीर को सुला लिया है। दो शब्द तेरे लिए। तेरी रज में लोट लोट कर पड़े हुए, घुटनों केवल सरक सरक कर खड़े हुए ही, पाकर तुमको सभी सुखों को हमने भोगा। तेरा प्रत्युपकार कभी ना हमसे होगा। तेरी यह देह तुझी से बनी हुई है, तेरी ही ये सुरस सार से सनी हुई है। भारत माता धन्य धन्य गीता गायत्री, धन्य वेद पुराण, धन्य सीता सावित्री। हे माता तेरे लाल आन पर अड़े हुए ही, तेरी सीमा पर सीना थाने खड़े हुए ही। अंत समय में अचल देह तू ही तो अपनाती है, जब सोने जैसी काया मैया तुझ में मिल जाती है। हे माँ, तूने अपने इस वीर को अपनी गोदी में सुला लिया। दो शब्द वीर के लिए कैसे? कि सच्चे सेनानी हो वीर राजेश तुम, सच्चे सेनानी हो वीर राजेश तुम, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। तुमने चले गए संसार को छोड़ करके। सच्चे सेनानी हो वीर राजेश तुम, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। भारत माता की
सीमा पर जाकर अड़े, भारत माता की सीमा पर जाकर अड़े, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। क्या करी राजेश भैया, तुम्हारी ये जो गाथा मैं गा रहा हूं, कहां तक बखान करूं तुम्हारा। जो रेजुआ से हमारे प्रेमवीर भैया और जीतू यादव भैया जो आए हुए हैं, नाम सुनते ही तुम्हारा दिल उनका धड़क रहा है। भारत माता की सीमा पर जाकर अड़े, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। खुशियां लेकर के जन्मे जी यादव हुआ, तुम अपने पिता के यहाँ जब जन्म लिया था तुमने, कितनी खुशियां थी उस समय। रेजुगा गांव में नेम सिंह के यहाँ खुशियां लेकर के यादव जी जन्मे वहां, लेकिन यादव जी ढूंढे माता तुम्हारी बताओ कहां। अब तो तुम ऐसी समर लड़ी तुमने, इस संसार से विदा हो गए तुम। अब तुम्हारी माता राममती देवी का कलेजा फट रहा है बेटा राजेश। ढूंढे माता तुम्हारी बताओ कहां, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। क्या खरी किसी ने लिखा वो सही लिखा है। किसी की 100 साल की आयु बेकार जाती है, किसी की 100 साल की आयु बेकार जाती है, तो किसी की 4 दिन की आयु 100 काम आती है। आज बॉबी भैया ये 4 दिन की चांदनी तुम ठहरा करके इस संसार से विदा हो गए। जाके सीमा पे ऐसी लड़ी थी समर, कर गए वीरता की अमर, कर गए वीरता की कहानी अमर कर गए। वो कर गए वीरता की कहानी अमर। राजेश कैसे मैया रखेगी तुम्हारी सबर। तुम तो चले गए, लेकिन मेहतारी के दिल पर हाथ रख करके देखो, राममती का
दिल फटा जा रहा है भैया बॉबी। कैसे मैया रखेगी तुम्हारी सबर, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। और कहां तक उपमा करूं राजेश यादव जी। तुमने खुशियां बिखेरी थी संसार में, बहुत सुंदर। चार बहनें तुम्हारी है परिवार में, क्या करे वो बहन। आज जो चारों बहन तुम्हारी याद करके सोच रही है, अनीता, विनीता, नीलम बेबी, कुछ समय बाद ये रक्षाबंधन का त्योहार आएगा। अपने बॉबी भाई को जब नजर पसार करके देखेगी तो बॉबी भाई नजर नहीं आएंगे, कलेजा फट जाएगा चारों बहनों का। सोचेंगी हम क्या करें, किधर जावें। आज मेरा सोने जैसा भाई संसार को छोड़ करके चला गया, किसके हाथ में हम अपनी राखी को बांधेंगे। तुमने खुशियां बिखेरी थी संसार में, चार बहनें तुम्हारी है परिवार मेरे, चार बहनें। वो चार बहनें तुम्हारी है परिवार में, नाव छोड़ी है रीना की मझधार में। बॉबी भैया, तुम्हारी धर्म पत्नी श्वेता यादव, जो दूसरा नाम है उनका रीना यादव, कहां ढूंढेंगी जब वो तुम्हारी याद करती हैं। देखने वाले का कलेजा फट जाता है। नाव छोड़ी है रीना की मझधार में, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। लेकिन क्या करें, तुम तो चले गए संसार को छोड़ करके। अपने झंडे तिरंगे में तुम सो गए, अपने झंडे तिरंगे में तुम सो गए। देख यात्रा तुम्हारी सभी रो गए। वीर राजेश यादव जब तुम्हारी अर्थी बॉर्डर से आई हुई थी तो मैं ये खुले शब्दों में कह रहा हूं, इतनी भीड़ आज तक प्रधानमंत्री हो, चाहे बल्कि कैसे भी नेता हो, चाहे कैसा भी समाज हो, इतनी भीड़ आज तक हमने अपनी आंखों से नहीं देखी। जो कि तुम्हारी अर्थी के पीछे इतनी भीड़ थी, जो जलेसर से और रेजुआ तक भीड़ का कोई पार नहीं था। अपने झंडे तिरंगे में तुम सो गए। बहुत सुंदर। देख यात्रा तुम्हारी सभी रो गए। वीर राजेश तो अलविदा हो गए। पूरे वीर राजेश तो अलविदा हो गए।
जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। लेकिन तुम्हारे ताऊ रामी सिंह और बूढ़ी सिंह, जो तुम्हारे चाचा जी हैं गुलफान सिंह, छोटे निरंजन सिंह, कहां तक उनका मैं बखान करूं? कलेजा फट रहा है उनका। सच्चे सेनानी हो वीर राजेश तुम, सच्चे सेनानी हो वीर राजेश तुम, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। और राजेश भैया किसी ने और लिखा, बना लो जहां वही स्वर्ग है, बना लो जहां वही स्वर्ग है, और खलों के लिए न यहां स्वर्ग है न वहां स्वर्ग है। भारत माता की सीमा पर जाकर अड़े, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। और तुम्हारी पत्नी जो श्वेता यादव है, तुम जब दिखाई नहीं देते हो तो छाती फट जाती है। रीना रो रो कहे वेदना ही जबर, रीना रो रो कहे वेदना ही जबर, सास माता पे दूजा नहीं है कुमर। पति महाराज तुम छोड़ करके विदा हो गए मुझे, मेरी नाव कैसे किनारे लगेगी? अब मुझे अधवर में डुबा करके तुम चले गए, मेरा इस संसार में अब कोई नहीं है, तुम्हारे बिना मुझे कोई दिखाई नहीं देता है। रीना रो रो कहे बेदुनाई जबर, सास माता पे दूजा नहीं है कुमर। साथ रहने का वायदा किया था मगर, साथ रहने का वायदा किया था मगर, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। ऐसे ऐसे वीर हुए हैं। राजेश भैया की गाथा मैं गा रहा हूं। 501 रुपया से शेखर यादव जो उदयपुर वाले हैं, वीर शहीद राजेश यादव की गाथा को सुनकर के ये पुरस्कार के रूप में मुझे अर्पित कर रहे हैं। ऐसा ही रही वीर राजेश यादव। रेजुआ गाम का नाम रोशन किया, पर माता पिता का है कोमल जिया। खाखरे बुढ़ापे में तुमने ये क्या कर दिया उनका। रेजुआ गाम का नाम रोशन किया,
है कोमल जिया। सत्य प्रकाश भैया क्या करी, कहता कैसी ये शास्त्री क्या कर दिया, कहता कैसी ये शास्त्री क्या कर दिया, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। सच्चे सेनानी हो वीर राजेश तुम, सच्चे सेनानी हो वीर राजेश तुम, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए। भारत माता की सीमा पर जाकर अड़े, भारत माता की सीमा पर जाकर अड़े, जान कुर्बान कर दी वतन के लिए।